Hey guys, welcome to our new podcast with Pinku, Priyanka. Hi everyone. So this is Priyanka and me, Anshu Roy. So let's have a coffee cheers once again and start our second podcast. Though you have liked our podcast a lot, so I thought we'll start second podcast. And the series will be, and the topic will be like, series will be number two. And the topic is what women wants or what women look for. What women look for, like, okay. The second one in is... terms of marriage and relationships. So it will be a very interesting topic for like ladies out there, and what are our views. Yeah. And also you can comment down and tell us like what you guys expect in the relationship. So if you're a boy, then you can tell me your expectations, or even you're a female, so like in gender wise aap log apna bata sakte ho, like, hai na, ki kisko kya chahiye. It's not like that, because everybody wants something, whether you are a boy or you are a girl, because wants are, kehte hai na, wants are unlimited, but resources to satisfy them are limited always. So let's, you know, like do something where we can match our resources or fulfill our needs, fulfill our wants, what we want, what women wants, what boys want also we can discuss, right? वैसे लड़कों वाला पॉडकास्ट हमने करा है गाइज, जाके देखो उसको. एनीवे, सो लेट्स स्टार्ट गाइज. सो पिंगो, लाइक पिंगो है मेरे साथ, तो आई विल आस्क फ्रॉम पिंगो ओनली. पिंगो, यू कैन ऑल्सो आस्क मी, राइट, इन बिटवीन इफ यू फील लाइक आस्किंग एनीथिंग. सो व्हाट डू यू थिंक, लाइक our generation, like the people, millennials, give it a term, millennials. So we are millennials. So like, what problem we are facing in terms of finding a boy, like even you are facing, I am facing, right? We have different wants, we have different you know, expectations from boys. If somebody says that we don't have any expectations out of marriage, guys, it's not correct at all. Everybody has certain expectations. Actually, the problem is that, like, we have been grown up seeing our parents. Yeah. Like, उनका जो relationship था, वो एक अलग equation पे start होता था, and they have different circumstances. But अभी के जो, अभी जो problem हम face कर रहे हैं, क्योंकि everything is now changed. Yeah. हम बीच में है, like ये वो वाला, like पहले जो parents वाला जो हमारा generation था, वो भी नहीं हम, और जो अभी Gen Z की जो vibe है, हम उसमें भी नहीं आ पा रहे. तो हम एक मिडल में स्टक हो गए हैं, लाइक वी आर द मोस्ट कंफ्यूज जनरेशन, लाइक वी डोंट नो लाइक व्हाट टू एक्सपेक्ट. और हाँ, हम, हमारे अंदर थोड़ी सी इनसिक्योर फीलिंग भी है, बिकॉज अगर मे बी वी आर नॉट दैट एक्सप्रेसिव टू से दैट एग्जैक्टली व्हाट वी लुक फॉर sometimes. Haan. At some point of time, like, or reason being, we think like maybe we can be judged, like I think hamara jo expectation hai wo kafi mix ho gaya hai, like hame wo old school love bhi chahiye aur wo Gen Z wala bhi experience chahiye, so we are somewhere in between. To like is wajah se hum zyada confuse ho rahe hain. Aur haan, jab marriage ki baat aati hai to like arrange marriage setup, like that scares like shit out of us, like so you mean to say like our generation cannot think of you know, mostly arranged marriage, which when our parents' time was there, it was very easy for easy them. Easy for them. Easy kya? It was like that's... decided ki okay fine, bade hona hai, aapke paas ladka, aapko gharwale choose karke denge, you have to get married. Sometimes so aise bhi case hai jahan pe ladke ye wife ladki ne ladke ko dekha hi nahi hai. Yes, shaadi ke din hum dekhte hain ki oh my god, mera pati aisa dikhta hai. My, kitna scary hoga ye cheez hai ki aapko pata hi nahi hota. But so now people are क्लियर इन द टर्म्स कि उनको ये चीजें चाहिए, बट वो सामने वाले बंदे में वो सारी चीजें बॉक्स टिक करने बैठे हैं हम, जो वो हो नहीं पा रहा है. बिकॉज नहीं करना भी नहीं चाहिए पिंको, आई फील लाइक, क्योंकि ना हमारे एक चेकलिस्ट आप बना लेते हो, ये चाहिए ये चाहिए. भाई, वी आर नॉट अ मशीन जिसमें आप सब कुछ इंस्टॉल कर दोगे, वी आर अ ह्यूमन बीइंग, राइट. ये चीज, ये जो मेन रीजन है, जो चेकलिस्ट जो हमने अपने माइंड में सेट कर रखा है, वो क्योंकि हमने दोनों जनरेशन के लव को देख लिया. Exactly. सामने हमारे एग्जाम्पल है, लाइक हमारे पेरेंट्स नाउ Gen Z, तो हमें वो दोनों ही चीजें चाहिए, और ये चीजें हमें ज्यादा कंफ्यूज कर रही है. अकॉर्डिंग टू मी, आप अपना व्यू पॉइंट बता सकते हो, बट मुझे लगता है कि ये चीजें हैं. एंड और एंड सेकेंडली, वी आर थिंकिंग अबाउट इट कि टूडेज जनरेशन इज नॉट टेकिंग मैरिज एज एन अपॉर्चुनिटी, रादर देन दे आर टेकिंग एज एन रेस्ट्रिक्शन.
राइट, इवन वी आर टेकिंग एज अ रिस्ट्रिक्शन समटाइम्स, वी फील लाइक यार शादी नहीं और ये रिस्ट्रिक्शन लग जाएंगे, ये नहीं कर पाएंगे, पार्टी रुक जाएगी, ये चीज नहीं हो पाएंगे. सो ये है कहीं ना कहीं हमारे माइंड में कि हमारी लाइफ स्टाइल कम्प्लीट चेंज हो जाएगी जिससे हम स्केयर्ड है. राइट, पहले ऐसा नहीं होता था क्योंकि इतनी लाइफ स्टाइल के बारे में हम पहले बात नहीं करते थे. बट वी हैव सर्टेन सेट ऑफ यू नो लाइफ विच वी वॉन्ट टू लिव फॉर आर एंटायर लाइफ टिल आर लास्ट ब्रेथ. राइट, बट वो चीजें जब चेंज होता है ना तो हम कहीं ना कहीं भाई अगर इतना चेंज होगा तो नहीं चाहिए शादी, क्यों चाहिए इफ यू आर वर्किंग. वी डोंट वांट टू कॉम्प्रोमाइज. और अब पहले के जो लोग थे वो लोग कॉम्प्रोमाइज करते थे, बट नाउ द सीन हैव चेंज, सिनेरियो इज डिफरेंट. हम नहीं चाहते कॉम्प्रोमाइज करना. वी वॉन्ट टू ट्रेवल, वी वॉन्ट अ लाइफ स्टाइल ऑफ आवर ड्रीम. वी डोंट वॉन्ट इवन चेंज आवर ड्रेसिंग सेंस. बट वही है कि हम ये सारी एक्सपेक्टेशन जो है बहुत कुछ अवेलेबल है, मतलब कि आपको मिल सकता है लेकिन हाँ आपको ढूंढना पड़ेगा क्योंकि वी हैव यू नो द पीपल अराउंड अस आर वेरी डिफरेंट. यू नो दे आर नॉट सी अभी भी देखो जो हमारे पेरेंट्स वाला जनरेशन है दैट इज एंटायरली डिफरेंट. ओके, एंड कहीं ना कहीं वी एज एन इंडिविजुअल इफ यू आर अ बॉय इफ यू आर गर्ल समवेयर वी थिंक अबाउट आवर पेरेंट्स. सो आजकल क्या है ना कि लड़के अगर है शादी करना चाहते तो वो कहीं ना कहीं अपने पेरेंट्स के अकॉर्डिंग भी देखते हैं कि उनकी फैमिली में ये चीजें एडजस्ट हो पाएगी नहीं. बट आई डोंट फील लाइक इफ यू आर लुकिंग फॉर अ मैरिज देन यू शुड थिंक अबाउट ओनली पेरेंट्स. नो, व्हाट काइंड ऑफ गर्ल यू आर लुकिंग फॉर यू शुड ऑलवेज थिंक अबाउट दैट बिकॉज यार पेरेंट्स हैं आपके साथ वो हमेशा रहेंगे बट एक्चुअल लाइफ आपको जीनी है आपके पार्टनर के साथ. आई डोंट फील लाइक दिस गोना बी अ गुड सोल्यूशन यू नो टू फॉर अ वेरी लाइक सक्सेसफुल मैरिज. यस, सो ये चीजें आप नहीं करना चाहिए किसी को भी. इनफैक्ट हमारे पेरेंट्स काफी अच्छे हैं इस मैटर में. दे आर लाइक योर हैप्पीनेस इज आर हैप्पीनेस एंड आई फील लाइक हर पेरेंट्स का ये होना चाहिए. बेटा तू खुश है, माय फादर विल बी लाइक ओके शादी करनी है बता देना किस दिन शादी करनी है हम करवा देंगे. सो दे आर नॉट यू नो लाइक वेरी मच लाइक दैट की इरिस्पेक्टिव ऑफ कास्ट सेक्स क्या है कुछ नहीं. उनके लिए हमारा हैप्पीनेस मैटर करता है. उतना ज्यादा इश्यूज नहीं है हमारी फैमिली में, है ही नहीं क्योंकि हमारी फैमिली में ऐसा है राइट कि एवरीबडी हैज डन द मैरिज एज पर देयर. सो गाइज ये चीज है कि हमने इस पॉइंट को है कि हमें आज भी मैरिज रिस्ट्रिक्शन लगता है क्योंकि क्या होता है ना कि फैमिली के अकॉर्डिंग जब लड़के देखना स्टार्ट करते किसी लड़की को तो वहां पे आएगी रिस्ट्रिक्शन क्योंकि उनके पेरेंट्स का माइंडसेट अलग है. दे आर फ्रॉम डिफरेंट जनरेशन. हाउ यू कैन एक्सपेक्ट अ गर्ल टू बी इन देयर जनरेशन, इसका मतलब आप उसको पीछे लेके जा रहे हो. Rather than taking at higher point, you are taking at lower point. मतलब बैलेंस होना बहुत जरूरी है. लाइक बॉयज के सर्टेन एक्सपेक्टेशन होते हैं, गर्ल्स की सर्टेन एक्सपेक्टेशन होती है, तो जहाँ पे कॉमन ग्राउंड मीट करता है वहीं पे शादी हो पाती है. और मेनली यही प्रॉब्लम हो रहा है बिकॉज हमारी थिंकिंग इतनी डिफरेंट हो गई है कि हम मैच नहीं कर पा रहे एक लेवल पे. दैट्स व्हाई हम इतने स्केर्ड हैं टू गेट मैरिड. लाइक मिलेनियस लाइक दे डोंट वांट टू एडजस्ट एंड कॉम्प्रोमाइज. ये वर्ड है नहीं हमारे डिक्शनरी. आई फील लाइक समवेयर रादर देन एडजस्टिंग एंड कॉम्प्रोमाइजिंग वन शुड बी हैविंग सच फ्लेक्सिबिलिटी. दे शुड हैव अ वेरी ओपन यू नो लाइक ग्राउंडेड पिच फॉर देम वेयर की ओके फाइन इफ यू आर कमिंग इन टू माई लाइफ इफ यू हैव सर्टेन सेट ऑफ लाइफ then I am also having certain set of life, right? So we should explore each other rather than putting any restriction, rather than you know judging, rather than complaining. I don't find it's very fruitful for any beautiful relationship because ये क्या होता है ना problem ये होती है कि freedom जो है like अब we are working like working ladies so हमें ऐसा feel होता है कि like after marriage we have to work also and take care of home also. So for home, a working for women, a child for that matter to wo cheeze aisa burdensome ho jata hai. That's why we are like nahi yaar isko postpone karte hain. So that is why women there is a saying na ki ek ladki office kaam se nikal ke bhi kaam ke liye hi jati hai. आप अपने ऑफिस से निकल के भी एक दूसरे ही ऑफिस आते हैं जस्ट लाइक वो घर के फॉर्म में है तो आप उसको कंसिडर नहीं करते हो और उसके लिए आपको कोई पेमेंट नहीं मिल रही है. अदरवाइज यू आर डूइंग एवरी डैम थिंग एंड यू आर वर्किंग 24/7. सो इन दिस वे आई फील लाइक ओके मैरिज इज वन थिंग बट द थिंग इज एक्सेप्टेंस इज समथिंग विच वी शुड हैव वेदर इट्स यू आर अ बॉय यू आर अ गर्ल वी शुड एक्सेप्ट ईच अदर द वे वी आर. क्योंकि एंड यू नो वन मेन यू नो प्रिंको देर इज वन मोर प्रॉब्लम इज कमिंग इन आर लाइफ कि पीपल आर ऑलवेज सेइंग वी आर डिफरेंट. दिस इज समथिंग विच वी ऑलवेज हियर यार डिफरेंट हो तो टेक इट एज एन अपॉर्चुनिटी ना. यू विल हैव अ बर्ड्स आई व्यू इफ लेट्स सपोज इफ यू आर वी आर इन टू बिजनेस राइट and there is one particular thing in front of you and if we are different then we can give a different angle to it
राइट. सो इन दैट वे इट विल टेक इट एज एन पॉजिटिविटी कि बाबा अगर उसका थॉट प्रोसेस अलग है आपका थॉट प्रोसेस, क्या पता हम कुछ लूप होल्स को मिस कर रहे हो, तो हम उस चीज को ना फिल आउट कर सकेंगे साथ में रहके. अंडरस्टैंडिंग कि जहां पे एक बंदा लैक कर रहा है वहां दूसरा बंदा आपके लिए सपोर्टिव होगा. तो डिफरेंट होना इज अ गुड थिंग. व्हाई गाइस टेकिंग लाइक नेगेटिव थिंग्स कि नो बाबा वी आर डिफरेंट. बहुत सारे रिलेशन ब्रेकअप होते हैं क्योंकि यार हम बहुत अलग है. भाई अलग हो तो अच्छी बात है, अलग हो आपको इंटरेस्ट अलग है, आप लोग एक्सप्लोर कर पाओगे, लाइफ बोरिंग नहीं होगी. है ना पिंकू. सो दिस इज द थिंग गाइस. सो आज के लिए मुझे लगता है कि हमने काफी डिस्कस कर लिया है एंड इस पॉडकास्ट को हम आगे भी डिस्कस करेंगे गाइस. एंड लिटरली आप लोग भी मुझे हमें कमेंट करके बताना कि इफ यू आर लुकिंग फॉर अ मैरिज देन डेफिनेटली व्हाट प्रॉब्लम यू गाइस आर फेसिंग. एंड आप लोग भी डे टू डे में ऑब्वियसली हम लोग के जनरेशन वाले जो एज ग्रुप में है तो वो लोग देखते ही होंगे राइट. आप लोग भी देख रहे होंगे, हम लोग भी देखते हैं, ऐसा नहीं है कि हम लोग नहीं देख रहे हैं. हमारे पास जो ऑप्शंस होते हैं बट हम नहीं उसको यू नो उस लेवल तक नहीं लेके जा रहे जहाँ पे हम शादी तक पहुंच पाए. देयर आर सर्टेन यू नो लाइक डिफिकल्टीज वी आर आल्सो फाइंडिंग इन द सेंस कि ठीक है यार उनका माइंडसेट इतना ज्यादा अलग हो जाता है कि हमें लगता है यार ये नहीं चलेगा, क्योंकि आप अपनी चीजों को कहीं ना कहीं खोना नहीं चाहते हो और सामने वाला बंदा एक्सेप्ट नहीं करना चाहता. सो इफ देयर इज एक्सेप्टेंस देयर इज अ प्रोबेबिलिटी. कंक्लूजन यही है, एक्सेप्टेंस अंडरस्टैंडिंग इज अ की फॉर एवरी कंपैटिबिलिटी इश्यूज है जो लाइक कैन बी ओवरकम फ्रॉम बोथ ऑफ द साइड्स, तो ताकि हमें कॉमन ग्राउंड पे आ जाए और हम उसके आगे जो हमारा एक स्टेप फर्दर है उसको मूव कर पाए. सो गाइज आई होप हमने काफी फ्रूटफुल डिस्कशन करा होगा एंड आपको अच्छा भी लगा होगा. एंड ये बहुत ही अनफिल्टर्ड हमारा कॉन्वर्सेशन है, वी हैव नॉट प्लान फॉर इट, इट जस्ट लाइक हम चाहते थे कि आप लोगों के सामने एक सेकेंड एपिसोड लेके आए जो बहुत टाइम पहले हमने किया था. सो येस आई होप आपको अच्छा लगा. तो विद दिस लेट्स एंड दिस पॉडकास्ट नंबर 2 एंड मिलते हैं जल्दी नए पॉडकास्ट के साथ. फिर हम कुछ अच्छा टॉपिक लेके आएंगे और आप लोग भी बताना कि आप लोग किस चीज पे हमें डिस्कशन करता हुआ देखना चाहते हो. एंड फिर उसके बाद मिलते हैं गाइज. बाय गाइज, लव यू ऑल. Bye. Please keep sharing, keep supporting my channel. Bye with Anshu Roy. Bye guys. Yeah. Anything you want to say? No. Okay. Chalo. Bye. Bye. Love you all. Like, share and subscribe. Yeah.